क्या आप जानते हैं आपकी छींक एक कार से भी तेज होती है? जी हाँ, कुछ वैज्ञानिक के अनुसार छींकते वक्त हवा आपकी नाक और मुंह से लगभग 160 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से निकलती है। सोचिए ये स्पीड तो एक कार या स्कूटर से भी ज़्यादा है। छींक के साथ निकलने वाले लाखों छोटे-छोटे कण हवा में कई मीटर तक फैल सकते हैं। इसीलिए छींकते वक्त हमेशा रुमाल या अपनी कोहनी से मुंह ढकिए ताकि दूसरे लोग बीमार ना हो। अगर आपको ये फैक्ट मज़ेदार लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और नंबर 1 को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।